ये जो गन आप देख रहे हैं ये एक्चुअली एक टॉय गन है। जो बॉल्स आपने देखे पिंक कलर के, वो एक्चुअली आपके शॉप में मिल जाएंगे या मेरे वेबसाइट पे मिल जाएंगे। ये कोई भी खेल सकता है, बच्चे भी खेल सकते हैं, बड़े भी खेल सकते हैं। ये एक टॉय गन है, तो इसलिए इससे कुछ नहीं होता है, उसमें हार्म नहीं है, तो आप आसानी से खरीद सकते हैं। ये ऊपर दिया है वेबसाइट का नाम, उधर जाके इस गन को परचेस कीजिए। ऊपर आप देख सकते हैं, तो जल्दी से जाओ और चेकआउट करो।